जो बीवी छोड़ के भागा हो उसको 45 करोड़ परिवारों की चिंता नहीं है, उसको अडानी अंबानी की चिंता है। मोदी जी सही कह रहे, हर चुनाव को गंभीरता से लेते हैं, हर देशवासी को गंभीरता से नहीं लेते हैं। मणिपुर में चुनाव नहीं है इसलिए मणिपुर गंभीर नहीं। आज तक आप किसी राज्य बताओ और 8 रुपए की थाली मिलती है? जनता वर्सेस बीजेपी का, वहाँ अब जनता चुनाव लड़े। 2 करोड़ सालाना रोजगार देने का वादा किए, वो छोड़कर भागे। मणिपुर छोड़कर भागे। चीन जब लद्दाख में घुसा तब चीन को उन्होंने कह दिया कि जो है कोई देश के अंदर नहीं आया। तो जहाँ जहाँ जिम्मेदारी इनके कंधे पर आनी थी आई, इन्होंने वो जिम्मेदारी छोड़कर भागे। सिर्फ चुनाव की जिम्मेदारी अपने कंधों पर लेते हैं। भारतीय जनता पार्टी के जो तमाम नेता हैं वो अपने बड़े बड़े व्यापारियों को, जो हम लोगों का पैसा है, गरीब का पैसा है, किसान का पैसा है, मजदूर का पैसा है, हम लोगों का हक है, वो अपने पूंजीपति लोगों को पैसा देके और उनका कर्जा माफ करने में हमारा हक लुटाया जा रहा है। गोविंद सिंह राजपूत पे एफआईआर दर्ज हुई है। आज तक आप किसी राज्य बताओ और 8 रुपए की थाली मिलती है? 8 रुपए में ऐसी हाइजीनिक थाली मिलती है खाने की। मेडिकल की सुविधाएं देखो, 25 लाख तक का इलाज आदमी फ्री करा सकता है। बहुत सारे सिलेंडर उन्होंने 500 का कर दिया। गरीबों का मसीहा के तौर पे जाना जाता है। विधवा पेंशन लागू की, कहाँ दूसरे स्टेटों में दे 25 लाख का गरीब का बीमा करा रहे हैं कि इलाज करवा सके, दवाइयाँ मुफ्त कर दी। अभी बताया कि 8 रुपए में किचन जो है वहाँ चालू, रसोई चालू की है। भोजन इतना स्वादिष्ट है, लोग खा रहे हैं, लगनी भीड़ वहाँ पर। 500 रुपये का सिलेंडर कर दिया। मोदी जी बुरे, बाकी देश ठीक। 140 करोड़ की आबादी है, 40-45 करोड़ परिवार है देश में। जो बीवी छोड़ के भागा हो उसको 45 करोड़ परिवारों की चिंता नहीं है, उसको अडानी अंबानी की चिंता है। वो मेहुल चोकसी, नीरव मोदी भाग गए हैं, उनको वापस लाने की चिंता नहीं है। लेकिन एक आम किसान अगर 30,000 का लोन लिया होगा तो उसका खेत जो है नीलामी पे लग जाता है। मोदी जी सही कह रहे, हर चुनाव को गंभीरता से लेते हैं, हर देशवासी को गंभीरता से नहीं लेते हैं। मणिपुर में चुनाव नहीं है इसलिए मणिपुर गंभीर नहीं। अभी चुनाव आ जाने तो मणिपुर गंभीर हो जाएगा, वहाँ पहुँच जाएंगे, रोने लग जाएंगे कि मैंने आपका बहुत मदद करी लेकिन मेरी बात कोई मानी नहीं। बोलेंगे कांग्रेस की सरकार थी देश में, सरकार बीजेपी की, फिर बोलेंगे ये कांग्रेस की गलती। इतिहास बता रहा हूँ आपको, इनके कार्यकर्ता बोलेंगे 20 साल 10 साल बाद जब ये इतिहास में पढ़ा जाएगा मणिपुर का, तब बोलेंगे तब कांग्रेस की सरकार थी इसलिए मणिपुर जल रहा था। ये लोग ये झूठे और निकम्मे। राजस्थान में बहुत अच्छा माहौल है। जो गहलोत सीएम साहब ने जो काम किया है कांग्रेस सरकार के अंदर, चाहे गरीबों के लिए हो, मध्यम वर्ग परिवार के लिए हो, चाहे अमीरों के लिए, जो योजनाएं लाए उससे आमजन खुश है। उसी आधार पर सरकार रिपीट होगी। इस बार अब जनता वर्सेस बीजेपी का, वहाँ अब जनता चुनाव लड़ रही है और जनता पूरी की पूरी अशोक गहलोत जी के पक्ष में है, कांग्रेस पार्टी के पक्ष में है। अब अशोक गहलोत वर्सेस बीजेपी नहीं, अब जनता वर्सेस बीजेपी। मोदी जी को घबराहट हो रही है, राजस्थान हम खो ना दे। आएंगे 10 बार आएंगे, आने दो, उसका टेंशन नहीं है। ये 5 ईयर ग्राउंड लेवल पर काम किया गया है। जो ग्राउंड लेवल पर काम किया जाता है वो बोलता है। ये परिवारवाद कांग्रेस और विपक्षी दलों पे लगाने के लिए है। वहीं पे उनकी पार्टी में राजनाथ सिंह का बेटा, मुंडे की बेटी, उनके यहाँ जितने नेता हैं उनके बेटा बेटी हैं तो वो रसगुल्ला है, हमारे यहाँ है तो वो गुलगुला है। ये नहीं चलेगा दोहरा मापदंड। एक आदमी नहीं है जो उनको चाय बेचता देगा, एक आदमी नहीं है इनकी कॉलेज में जो क्लासमेट था, ऐसी कौन सी कॉलेज में जो सिंगल आदमी पट गया है। उनका काम है झूठ बोलना, बार बार बोलना, जोर से बोलना और लोगों को गुमराह करना। आपको ये भी पता है कि डबल इंजन कब लगाया जाता है? जब एक इंजन खराब हो जाता है, कहीं गाड़ी खराब हो जाती है तो उसको खींचने के लिए दूसरा इंजन लाया जाता है। राजस्थान में भारतीय जनता पार्टी का इंजन खराब हो चुका है, इसलिए दूसरा इंजन लगाने की बात करते हैं। वो डबल इंजन की बात का हो रही है। सिंगल, पूरे इंडिया के अंदर ज़्यादातर जगहों पर सिंगल इंजन चलता है, बड़े अच्छे से गाड़ी चलती है। घर में यदि लाइट का 2 फेज कर दिया जाता है ना तो बल्ब फूट जाता, फोड़ देनी, वो फ्यूज हो जाता बल्ब और पूरे इलाके में अंधेरा हो जाता है। यदि ये डबल इंजन की सरकार की बात करेंगे तो इसका मतलब इनके अंदर अंधेरा हो चुका है। कर्नाटक में क्या हुआ, बंगाल में क्या हुआ, वहाँ भी मोदी जी गए थे। महाराष्ट्र में क्या हुआ, वहाँ भी मोदी जी थे। उन्होंने महाराष्ट्र में फिर धोखा के, जनता ने जिसको बहुमत दिया उसके साथ धोखा करके खुद की सरकार ने। ऐसा ही नहीं कि रेपिस्ट पार्टी, रेप करो, बार बार करो और अपने लोगों को बचाओ। ये रेपिस्ट पार्टी है, ये माँ बहन सुरक्षित नहीं है। इस बार सबसे ज्यादा महिलाओं ने कमर कसी।
ये शुरुआत राजस्थान, मध्य प्रदेश, रायपुर, छत्तीसगढ़, बाकी हमारे तमाम 5 राज्यों से महिलाएं ने शुरुआत किया। इस बार महिला बनाम मोदी चुनाव हो रहा है। महिलाएं लड़ेगी मोदी के सामने चुनाव। मोदी करे तो लीला और दूसरा करे तो व्यभिचार। अगर परिवार वो चलाते तो परिवार के विरुद्ध क्यों बोलते? क्योंकि परिवार तो वो सिंगल आदमी वो उसने दिखाई नहीं, परिवार में रहता ही नहीं वो। मोदी जी इस देश के अंदर वो काम कर रहे हैं जो डेमोक्रेसी को ख़त्म करने का काम कर रहे हैं और हिटलर शाही को ला रहे हैं यहाँ पे। मोदी जी ने 18,000 गाँव में बिजली दी। उन्हें ये नहीं पता कि देश में 6.25 लाख गाँव हैं जिसमें कांग्रेस दे चुकी थी बिजली। ठीक है, मोदी जी ने बिजली के दाम गाँवों में बढ़ा दिए, सिंचाई के लागत बढ़ा दी। उन्होंने जो वादा किया था कि 2022 में हम किसान को आय दोगुना करेंगे, हर चीज़ के दाम दोगुने कर दिए। यूरिया, डाई, चाहे सिंचाई हो चाहे बिजली हो, हर चीज़ के दाम दोगुने कर दिए। तो किसान की आय तो आधी हो गई जो वादा था दोगुना करने का। सिलेंडर जो है वो उज्ज्वला की बात करते हैं। देश में सिलेंडर जो है 90% सिलेंडर दोबारा रिफिल नहीं हुए उज्ज्वला के तहत जो बांटे गए। अगर उनके अंदर हिम्मत है तो एक प्रदेश में जो है वो 500 रुपये में सिलेंडर रिफिल करने की बात करें। गोविंद सिंह राजपूत पे एफआईआर दर्ज हुई है। लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 की धारा 123 और आईपीसी की धारा 178 के तहत एफआईआर दर्ज हुई है। हम मांग करते हैं कि जो मिनिस्टर्स, जो भारतीय जनता पार्टी के नेता चुनाव की शुरुआत से ही करप्ट एक्टिविटीज में लिप्त हैं, जैसे कि कैलाश विजयवर्गीय, जैसे कि गोविंद सिंह राजपूत, इनके खिलाफ सख्त कार्रवाई हो और भी जो मिनिस्टर्स और इनके नेता जो सोच रहे हैं कि पैसे बांट के करप्ट प्रैक्टिसेस के माध्यम से वो ये चुनाव को जीत लेंगे, उन पे जब साक्ष्य सामने आए तो उन पे सख्त कार्रवाई हो। गवर्नर से हम अपील करते हैं कि गोविंद सिंह राजपूत को, जो कि मिनिस्टर हैं, तुरंत बर्खास्त किया जाए और साथ ही उनके चुनाव लड़ने पर पाबंदी लगाई जाए और उनकी संपत्ति की जांच कराई जाए कि आखिर इतना पैसा उन्होंने किस तरह से इकट्ठा किया है। और हम शिवराज सिंह चौहान से भी जवाब मांगते हैं, ज्योतिरादित्य सिंधिया से भी जवाब मांगते हैं, जो कहते थे कि मैं सड़कों पे उतर के लड़ूंगा आम जन की लड़ाई। आज उनके करीबी लोग इतना भ्रष्टाचार में लिप्त हैं और वोट खरीदने की बात कर रहे हैं। उनको जवाब देना होगा मध्य प्रदेश की जनता को। और साथ ही फिर हम अपील करते हैं कि ऐसे भ्रष्ट लोगों पे सख्त कार्रवाई होनी चाहिए, तुरंत उनको मंत्री पद से मुक्त करना चाहिए और उन पे चुनाव लड़ने पर पाबंदी लगानी चाहिए। धन्यवाद।